कोई भी। सनी मुझे वहां जाने नहीं दे रहा है। कैन यू प्लीज कमेंट आउट कि जब हस्बैंड का मुंह लटका हुआ है विदाउट एनी रीजन, हाउ टू टैकल दैट सिचुएशन। फाइनली सनी इज ऑन बोर्ड। बहुत बटन लगाने के बाद this is the amazing view. This is the scenery. यहाँ पे थोड़ा सा पानी कम हो गया है but it's a very beautiful place. Heading back towards bike. Yes. देखो ये आइलैंड में इलेक्ट्रिक पोल भी है, इलेक्ट्रिसिटी का भी। बताओ कौन सा आइलैंड है या बीच है, बताओ।